नमस्कार दोस्तों। अगर आपका मोबाइल एमआई का है या रेडमी का है तो ये मोबाइल पे कई कई बार ये दिखाई देता है कि साउंड का प्रॉब्लम होता है। यानी जो स्पीकर होता है वो काम नहीं करता है, उसमें से साउंड नहीं निकलता है। तो इसमें से आपको सोचते हो कि दुकानदार जाना पड़ेगा, किसी मैकेनिक के पास जाना पड़ेगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ही इजी और सिंपल सा ट्रिक है। मेरा दिखाया हुआ ये ट्रिक फॉलो कीजिए, आपका मोबाइल फिर से काम करने लग जाएगा। बहुत ही इजी और सिंपल सा ट्रिक है। पहला ट्रिक तो ये है कि आपका मोबाइल को जो ये पावर बटन है उसको सिंपल सा लॉन्ग प्रेस कीजिए और इसमें देखिए एक पावर ऑफ का बटन दिखाई देगा, यानी मोबाइल स्विच ऑफ करने का। ये मोबाइल स्विच ऑफ करके फिर से चालू कीजिए तो आपका जो मोबाइल है, आपका जो स्पीकर है वो फिर से काम करने लग जाएगा। अगर इसमें ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो दूसरा ट्रिक ये है कि आपका जो सेटिंग है उसमें क्लिक कीजिए। सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है अबाउट फ़ोन। उसमें सिंपल सा क्लिक कीजिए। सिंपल सा क्लिक करते ही ऊपर की तरफ आपको बढ़ना है और नीचे की ओर आपको दिखाई देगा ये स्टेटस का ऑप्शन। इसमें क्लिक कीजिए तो ये स्टेटस दिखाई दे रहा है। हाँ, ये दिखाई दिया एक ये वाला स्टेटस के ऊपर में जो कर्नल वर्जन दिखाई दे रहा है, इसको 2-3 बार टैप कीजिए तो देखिए ये हार्डवेयर ओपन हो गया। ये हार्डवेयर ओपन हो गया तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा 17 नंबर पे स्पीकर की ऑप्शन। आपको इस स्पीकर की ऑप्शन पे एक सिंपल सा टैप करना है। देखिए, 您好，非警请拨110，火警请拨119。 उसके बाद बैक बटन दबा के आपको बैक में चलाना है। ठीक है, उसके बाद फिर से बैक बटन दबा के आपको बैक में चलाना है। उसके बाद होम बटन दबा के आपको होम पे चलाना है। अगर आपका मोबाइल की हार्डवेयर प्रॉब्लम है तो ये सिंपल सा ट्रिक अपना के आपका मोबाइल फिर से सही से काम करने लग जाएगा। पहले तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप ये सिंपल सा मेरा दिखाया हुआ ट्रिक अपनाएं तो आपका मोबाइल फिर से पहले की तरह काम करने लग जाएगा। मेरा भी ये प्रॉब्लम हुआ था पिछले 6 महीने पहले, तो मैंने ये ट्रिक अपनाया तो मेरा मोबाइल अभी भी सही तरीके से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रहा है। तो ज़्यादातर एमआई मोबाइल पे हार्डवेयर का ही प्रॉब्लम होता है, साउंड नहीं आता है। तो मेरा दिखाया हुआ ये सिंपल सा 2 ट्रिक फॉलो कीजिए। मेरे को लगता है आपका मोबाइल फ़ोन पे यही प्रॉब्लम है, तो ये ट्रिक अपनाएं तो आपका मोबाइल फिर से काम करने लग जाएगा। अगर इसमें से सही नहीं हो रहा है तो आपका मोबाइल की अंदर की जो स्पीकर है उसका वायर टूट गया है या स्पीकर फट गया है तो आपको मैकेनिक के पास जाना ही पड़ेगा। उसके अलावा दूसरा कोई ऑप्शन आपके पास है नहीं। ठीक है, तो यही था आज का ये टॉपिक। यही सिंपल सा टिक आपको देना था। इसी तरह की मैं लेटेस्ट वीडियो लेके हाजिर होता हूँ। अगर हमने अभी तक इस चैनल पे नए हो तो आपने एक लाल कलर की सब्सक्राइब वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको। ये वाला सब्सक्राइब के ऊपर जो दिखाई दे रहा है उसके ऊपर सिंपल सा टैप कीजिए। उसके बाद पास में जो घंटी वाला ऑप्शन है उसको दबा के ऑल में क्लिक कीजिए तो आपको ये लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल जाएगा।